પાલનપુર જગાતનગા પાસે સંત તુકારામ વિભાગ 2 માં આવેલા નવસર્જન હિન્દી વિદ્યાલય ધોરણ 12 નું 100% પરિણામ આવતા શાળા પરિવાર વાલી મિત્રો તેમજ વિદ્યાર્થીઓમાં ખુશીની લાગણી છવાઈ ગઈ। શાળામાં A1 ગ્રેડમાં 2 વિદ્યાર્થીઓ, A2 ગ્રેડમાં 7 વિદ્યાર્થીઓએ સફળતા મેળવી છે। શાળાના ટ્રસ્ટી ભગવાનજીભાઈ સોલંકી, ઉપપ્રમુખ કાંતિભાઈ સોલંકી, ટ્રસ્ટી પાર્થ જોશી, શાળાના સંચાલક શ્રી જયેશભાઈ પરમાર, આચાર્ય રૂપાલીબેન પાટીલ, સુપરવાઇઝર પિયુષભાઈ શર્મા અને સ્ટાફની ખૂબ મહેનત વિદ્યાર્થીઓ પાછળ રંગ લાવી આજ રોજ આ પરિણામ મળ્યું હોય જેથી શાળા પરિવારે દરેક વિદ્યાર્થી મિત્રો અને વાલી મિત્રોને હાર્દિક શુભેચ્છાઓ પાઠવી હતી। संचालक श्री जयेश परमार, नवसर्जन संकुल, गुजराती मध्यम, अंग्रेजी बने हिंदी मध्यम। सर, नवसर्जन हिंदी विद्यालय केटला वर्षो थी पालनपुर जकातनगर विस्तार में कार्यरत छे अने आजे 12 कॉमर्स ना रिजल्ट शु आव्यु छे ते विशे कहो। एक्चुअली पालनपुर जकातनगर पासे अमारे गुजराती मध्यम, अंग्रेजी में हिंदी मध्यम त्रणे संकुल आजे 23-24 वर्ष थी कार्यरत छे। एमां हिंदी मीडियम ना 15 वर्ष थया छे अने हिंदी मध्यम कॉमर्स नु 100% मतलब रिजल्ट आयु से अने एनी अंदर A1 ना 2 विद्यार्थीओ तेमज A2 ना 7 विद्यार्थीओ ए आवी अने स्कूल नु खूब सारू गौरव वधार्यु से। हिंदी मीडियम नी वात करीए ने तो हिंदी मीडियम ना बाळको एकदम गरीब कक्षा ना आउट स्टेट थी आवेला होय, MP, राजस्थान, UP, बिहार अने अहीं आवीने एमना फादर मधरो पण मजूरी करता होय छे। એની અંદર A1 આવનારી જે છોકરી છે એ તો એક જ રૂમની અંદર બેસીને અભ્યાસ કરતી હતી અને ભાડેના રૂમમાં રહીને પણ એ લોકો અહીંયા અભ્યાસ કરે છે। ખરેખર હકીકતની અંદર અમારી શાળાના આચાર્યશ્રી અને શિક્ષક મિત્રો તરફથી એવી મહેનત કરવામાં આવે છે જેના કારણે આજે સુરત શહેરની અંદર હિન્દી માધ્યમની નંબર 1 તરીકેનું આ અમારી શાળાએ સ્થાન પ્રાપ્ત કર્યું છે। સર, આપણે 15 વર્ષોથી હિન્દી મીડિયમ ચલાવીએ છીએ, કયા પ્રકારનું શિક્ષણ આપણે વિદ્યાર્થીઓને આપીએ છીએ જેને કારણે આટલું સારું રિઝલ્ટ આપણે મેળવી શકીએ છીએ? વિદ્યાર્થીઓને અમારું પૂરું આયોજન હોય છે, ધારો કે ધોરણ 10 અને 12 ની વાત કરીએ તો એપ્રિલથી જ એમના ધોરણ 10 અને 12 ના ક્લાસો શરૂ કરવામાં આવે છે અને ત્યાર પછી વિદ્યાર્થીઓને એટલી મહેનત કરવામાં આવે છે કે અલગ અલગ વીકલી ટેસ્ટ, ત્યાર પછી પૂરા માર્કની ટેસ્ટ, ત્યાર પછી એમનું રિવિઝન અને જાન્યુઆરીથી ફૂલ એમને પેપર પ્રેક્ટિસો કરાવીને ખૂબ જ એમને શિક્ષણ આપવામાં આવે છે। અમે આ વિદ્યાર્થીઓ ઘરે કેટલો અભ્યાસ કરે એને ધ્યાનમાં નથી રાખતા, અમે સ્કૂલની અંદર જ આ વિદ્યાર્થીઓને 100-100% કવર થાય એવા પ્રયત્નો કરી અને એમને ઉચ્ચ કક્ષાનું પરિણામ મેળવીએ છીએ। તમે જુઓ આજે નહીં, આ વર્ષે નહીં, દર વર્ષે અમારી આ શાળાનું 100% અને A1 વિદ્યાર્થીઓ બાજી મારતા જ હોય છે। નવનિર્માણ એજ્યુકેશન ટ્રસ્ટ સંચાલિત નવસર્જન હિન્દી વિદ્યાલય, યે જો વિદ્યાલય સંત તુકારામ સોસાયટી મેં સ્થિત હૈ, મેં ઉસ વિદ્યાલય કી આચાર્ય પ્રિન્સિપલ રૂપાલીબેન પાટીલ, હર સાલ કી તરહ ઇસ સાલ ભી મેરે વિદ્યાલય કા રિઝલ્ટ 100% આયા હૈ। મેરે વિદ્યાલય મેં જો મેરે સ્ટુડન્ટ હૈ યે બહોત મીડિયમ ફેમિલી સે બિલોંગ કરતે હૈ, ફિર ભી વો અચ્છી તરીકે સે પઢાઈ કરકે હર સાલ મેરે સ્કૂલ કા 100% રિઝલ્ટ લાતે હૈ। 100% રિઝલ્ટ કે સાથ A2 મેં 7 बच्चे और A1 में 2 बच्चे मेरे विद्यालय में आए हैं, तो मुझे बहुत गर्व महसूस होता है कि मैं इस विद्यालय में प्रिंसिपल तरीके कार्य करती हूँ और सभी स्टाफ का भी काफ़ी मेहनत थी इसमें और पेरेंट्स का भी काफ़ी सपोर्ट था। बच्चे भी बहुत मतलब मेहनत कर रहे थे क्योंकि फर्स्ट 2 साल पहले कोरोना की वजह से उनके लिए ये पहला ही बोर्ड था, तो उनके लिए थोड़ा डर भी था, पर उन्होंने अच्छे से करके हर साल की तरह हमारा अच्छा रिजल्ट दिया, तो सबको मैं अभिनंदन कहना चाहूंगी। थैंक यू। आप मैम कितने सालों से यहाँ पर प्रिंसिपल के होद्दे से काम कर रही हैं? मैं 2013 से यहाँ पे प्रिंसिपल के होद्दे से कार्य कर रही हूँ और मुझे काफी इस स्कूल में काम करते हैं ना, मैं अपना परिवार लगता है और यहाँ पे मेरा पूरा स्टाफ भी मुझे काफी सपोर्ट करता है क्योंकि मैं अकेले तो कुछ कर नहीं सकती, इसलिए स्टाफ का, कर्मचारी गण से लेके पेरेंट्स का, हमारे ट्रस्टी है जय सिंह परमा सिंह सर, वो भी हमें हर एजुकेशन के लिए जो भी हम लोग उनकी हेल्प मांगते हैं वो पूरी तरह हमें सपोर्ट करते हैं, जिस वजह से मैं हर साल अच्छा रिजल्ट दे पाती हूँ। हमारा 10th का भी अच्छा रिजल्ट है इस साल और हमारा 12th का भी हर साल अच्छा रिजल्ट आता है। आप बच्चों को क्या संदेश देना चाहेंगी अगले साल के लिए
कि जिससे बच्चे बोर्ड में अच्छा प्रिपरेशन कर सके? मैं अभी जो 10th के बच्चे हैं उनको, बच्चों को तो हम हर साल अच्छे से गाइडेंस करते ही रहते हैं, क्योंकि पेरेंट्स यहाँ के ज्यादा एजुकेटेड नहीं है, इसलिए हमें ज्यादा उनके पीछे मेहनत करनी पड़ती है हर साल, और हम करते भी है। तो मैं बच्चों को यही कहना चाहूंगी कि आपके पेरेंट्स अगर आपको इतनी मेहनत से यहाँ पढ़ा रहे तो आप उनके मेहनत का फल करो, और हर साल जिस तरह से सिद्धि लाते हो प्राप्त करो और आगे बढ़ो। आपका नाम? कनौजिया नैन्सी। नैन्सी, आपने नवसृजन हिंदी विद्यालय में आप क्या रिजल्ट लाए हो और किस तरह से आप ये इतनी पढ़ाई अच्छी तरह से कर रहे थे वो बताइए। मैंने परसेंटेज 90.86 लाया है, और मैंने हमारे सर टीचर ने हमें बहुत अच्छे से पढ़ाया, प्रैक्टिस बहुत की एग्जाम की, इसलिए हम ऐसे। कौन से सब्जेक्ट में आपके सबसे ज्यादा मार्क्स आए? बीए, और बीए में 97 है, और एसपी में। आप इसका श्रेय किसको देना चाहोगे? सभी टीचर्स, उन्होंने हमें बहुत प्रैक्टिस और बहुत अच्छे से पढ़ाया। आपको क्या लगता है, बोर्ड में आपने ये पहली बार एग्जाम दी थी, दसवीं में मास प्रमोशन लाए थे, तो किस तरह की तैयारी थी? आपको डर लग रहा था? हाँ, डर तो बहुत लग रहा था, थोड़ा नर्वस फील था। तो किस तरह से आपने इसको खत्म किया एग्जाम को? बस क्लास में पहुंचे, फिर हम लोग, डर था, फिर पेपर आया हाथ में, फिर स्टार्ट कर दिया सारे डर को भगा के। थैंक यू। आपका नाम? पांडे अंशी। अंशी, आपने क्या रिजल्ट है और कितने सब्जेक्ट में क्या मार्क्स है वो बताइए। मेरा E2 आया हुआ है 87% से, और मेरे अकाउंट्स में इंटरनल और इकोनॉमिक्स में 90।